हाय दोस्तों, इस वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं कि फ़ोन पर बात करते समय जब स्पीकर ऑन करते हैं तो आवाज़ नहीं जाता है या आवाज़ कट के जाता है, तो कैसे इस प्रॉब्लम को सही करेंगे। तो इसके लिए मोबाइल के सेटिंग्स में जाना है, फिर थोड़ा नीचे आएंगे तो यहाँ पर ऐप्स का ऑप्शन मिलेगा। इस ऑप्शन पर क्लिक करना है, फिर ऊपर ऐप मैनेजमेंट या ऐप का ऑप्शन मिलेगा, इस पर क्लिक करना है। अब जहाँ पर सभी ऐप्स रहते हैं उस सेटिंग में आप आ जाएंगे, इसी सेटिंग्स में आना है और अब थोड़ा नीचे आकर फ़ोन वाले ऐप को खोजना है। तो यहाँ पर है फ़ोन वाला ऐप, इस पर क्लिक करना है। फिर यहाँ पर फोर्स स्टॉप का ऑप्शन मिलेगा, इस पर क्लिक करना है और फोर्स स्टॉप कर देना है। इतना करने के बाद अब यहाँ पर स्टोरेज यूजेज या स्टोरेज का ऑप्शन मिलेगा, इस पर क्लिक करना है। फिर यहाँ पर क्लियर डाटा का ऑप्शन मिलेगा, इस पर क्लिक करना है और ओके कर देना है। और ऐसा करने से नंबर भी डिलीट नहीं होगा। फिर वापस आना है होम स्क्रीन पर। आप चाहें तो इस सेटिंग को यहाँ से भी कर सकते हैं। फ़ोन वाले ऐप पर कुछ सेकंड के लिए टच करके रखना है, लॉन्ग प्रेस करना है तो यहाँ पर ऐप इन्फो का ऑप्शन मिलेगा, इस पर क्लिक करना है तो आप इसी सेटिंग्स में आ जाएंगे। फिर यहाँ से फोर्स स्टॉप पर क्लिक करके फोर्स स्टॉप कर सकते हैं, देखिए मैंने कर रखा है। फिर स्टोरेज यूजेज या स्टोरेज पर क्लिक करके यहाँ से क्लियर डाटा भी कर सकते हैं। तो गाइस यहाँ से भी आसान है। तो इतना कर लेने के बाद अपने मोबाइल को एक बार स्विच ऑफ करके स्विच ऑन कर लेना है, फिर जो प्रॉब्लम रहेगी सही हो जाएगी। तो गाइस उम्मीद है इस तरीके से आपका भी सही हो जाएगा। तो आज के वीडियो में बस इतना ही। वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। एक प्यारा सा कमेंट भी कर दीजिए। थैंक यू।